we require a model which can help us to achieve sound mental। वो क्या हो सकता है? पहली चीज हमें ये जानने की जरूरत है कि हमारे जीवन में जो अभाव है, जो कमी है, वो जीवन कौशल की है, जिसको हम लाइफ स्किल्स कहते हैं। There are two important factors which are life skills and emotional intelligence, which can help us to achieve sound mental health। लेकिन इससे भी पहले लाइफ स्किल्स पे हम आए या हम इमोशनल इंटेलिजेंस पे आए, उससे पहले तीन प्रमुख कारक तत्व ऐसे हैं जो हमारी लाइफ स्किल्स को अचीव करने में हमारी मदद करते हैं या उन्हें प्रभावित करते हैं। वो क्या है? फर्स्ट इज एटीट्यूड, यानी हमारी मनोवृत्ति, सीखने की मनोवृत्ति। द एटीट्यूड which can be positive, which can be negative. Second are the values. Value component in life is very important. What are the priorities? What are the preferences for which we are going for, for which we are aspiring? वो values क्या है? And the third is knowledge. ज्ञान, यानी जो cognitive part है कि हम किस तरह से information को ग्रहण करते हैं, उसको interpret करते हैं और उसको meaning देते हैं। तो लाइफ स्किल्स हमें ये बताता है what to do and how to do, हमें क्या करना है और कैसे करना है। लेकिन इससे भी पहले हमारी मनोवृत्ति, हमारे मूल्य, हमारा ज्ञान, हमारी सोचने समझने की शक्ति, क्षमता, ये प्रभावित करेगी कि हम क्या करें और कैसे करें। फॉर एग्जाम्पल्स, एक छोटा सा उदाहरण आज के परिवेश में हम लोग ले सकते हैं कि एक एकेडमिक सेशन का लॉस हो रहा है। बहुत सारे कॉलेज, बहुत सारे एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस इस बात से चिंतित हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स कैसे पढ़ेंगे, एकेडमिक सेशन कैसे पूरा होगा या उनका सिलेबस कैसे पूरा होगा, एग्जाम्स कैसे कंडक्ट करवाएंगे। तो आप इसको इस उदाहरण से समझ सकते हैं कि हमारे पास नॉलेज, वैल्यूज और एटीट्यूड तीन चीजें हैं। एटीट्यूड हमारा ये है कि वी हैव टू बी पॉजिटिव टू इम्पार्ट एजुकेशन। दिस इज द पॉजिटिव माइंडसेट दैट one institution should have. Second is the value of commitment to education. This is the priority of the education system, of the institution, to impart education to the students. That dedication and commitment is the value component. And the third one is the knowledge. You have the knowledge in specific fields, but in the current scenario, you need some different kind of knowledge to find a solution. यानी एक ट्रेडिशनल क्लासरूम टीचिंग से बाहर निकल के we have to find a way to impart education. And that is the prime example of the webinars and the virtual classroom teaching that institutions are taking lead, are conducting these workshops online. तो आपने देखा कि नॉलेज, एटीट्यूड, वैल्यू, ये तीन कंपोनेंट ऐसे हैं जो प्रभावित करते हैं। लेकिन वो लाइफ स्किल्स क्या हैं? वो लाइफ स्किल्स क्या हैं? वो इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है जो हमारे बिहेवियर को ट्रेडिशनल से और इनोवेटिव फॉर्म ऑफ थिंकिंग में ले जा सकता है। तो लाइफ स्किल्स में जो महत्वपूर्ण स्किल्स हैं, जो कौशल हैं, उसमें पहली जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है क्रिटिकल थिंकिंग। क्रिटिकल थिंकिंग को हम बहुत साधारण शब्दों में समझ सकते हैं, द ऑब्जेक्टिव फॉर्म ऑफ थिंकिंग। यानी जब हम किसी मुद्दे को लेके, किसी इशू को लेके सोचें, तो हम इशू से रिलेटेड सोचें, उसके अलग अलग मेरिट्स और डिमेरिट्स को लेके सोचें, उसके विभिन्न आयामों को लेके सोचें, ना कि किसी अपनी जो व्यक्तिगत भावना है उससे प्रेरित होकर सोचें।
यानी अपने इमोशंस, अपने मोटिवेशंस को अलग रख के हम उस इशू के बारे में ही चिंतन करें। इसी से जुड़ा हुआ दूसरा है जिसको हम कहते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग। वंस वी follow the step of critical thinking, we can go forward with the problem solving approach. That is, objective thinking के बाद हम प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस को बहुत अच्छे तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं। और इसी से जुड़ी हुई तीसरी स्किल है जिसको हम कहते हैं क्रिएटिव थिंकिंग। दैट इज फाइंडिंग द इनोवेटिव सॉल्यूशंस, moving from conventional to non-conventional avenues. This is the prime example. Webinar is a prime example. Then the other factors of life skills involve the emotional intelligence factors, which include self-awareness, self-regulation of behavior, the motivation, the empathy, and the interrelationships, the skills in social relationships. So overall, it is a package which needs to be taught in schools, in colleges, to the students to achieve sound mental health. So we can say that knowledge, attitude, and values are the three important components that influence the learning of life skills and emotional intelligence, and they in turn affect the behavioral reinforcement or change in behavior. यानी इनके इंटररिलेशन से हमारे व्यवहार में परिवर्तन संभव है। तो इससे एक बात निकल के आती है, if we have to achieve sound mental health or we have to prevent any mental health issues like anxiety, like depression, insecurity, then we have to learn these skills which has to be imparted by the institution. ये एक मॉडल है जो हमें फॉलो करना है।